यदि सर्दी जुकाम आपको बार बार जल्दी जल्दी होता है, बार बार होता है, तो इसका मतलब है कि आपका शरीर शीतल बहुत है, आपके अंदर जल तत्व की अधिकता है। तो आप क्या कीजिए कि जब जल तत्व की अधिकता हो तो अपने शरीर में ऊर्जा को बढ़ाइए, यानी हीटिंग को बढ़ाइए। हीटिंग को कैसे बढ़ाएंगे? जब भी आप प्राणायाम का अभ्यास करें या ध्यान का अभ्यास करें, तो ध्यान करते हुए, प्राणायाम करते हुए आप सूर्य मुद्रा का अभ्यास कीजिए। सूर्य मुद्रा कैसे लगाना है? आपको अपने रिंग फिंगर को अंगूठे की जड़ में इस प्रकार से लगाइए यहाँ पे, और इस प्रकार से लगाने के बाद ध्यान में आप बैठ जाइए।